अरे ये नहीं, ये पकड़ने का ये पूरे का पूरा यहाँ से आप वॉक करके जाओ। मंकी दे रहा हम लोग अनीता शर्मा मैम के साथ में ओके वी आर रेडी बोंटा में अशोका पिलर का विजिट करने जा रहे हैं। फोटो आप लोग खींच रहे हैं? फोटो नहीं वीडियो है सर, वीडियो खाली फोटो खींच के और मोबाइल पे रखते रहे। वीडियो है सर, तो वीडियो को भी अपलोड कर लीजिएगा, वो भी तो हो जाता है। जिंग में भी साथ में है कमलेश जी, संतोष जी, उदय जी। यूएन सर भी हैं, सिमर जी, सिस्टर ब्रेंडा, एंड्रीटा जी, जिंगमा जी। हेलो हेलो एंड सिस्टर सिस्टर नागो एंड डियर ब्रदर माई सोनरा एंड भंते जी। एंड नीलिशा जी भी एकदम स्पेशल चल रही हैं। अरुण जी अपनी उपस्थिति दर्ज करा चुके हैं। अरे कोई बेस्ती अरे जब ब्लूटूथ से ले लीजिए बढ़िया फोटो लीजिए ना मेरा है ना पूरा सामान नहीं रहता ये चलेगा फोटो दे दिया भाई एक घंटे तक 8 GB का कोई टेंशन नहीं। ये जो सामने पिलर है ओम क्या नाम है इसका? म्यूटिनी टावर। म्यूटिनी टावर म्यूटिनी म्यूटिनी वो जो हुआ था ना बहुत लोगों का जो एक बात कत्ले तो अंग्रेज यहीं छुपे थे ना 1857 में अंग्रेज छुपे थे लोगों को अंग्रेज छुप गए थे तो उनको फिर चल ही रहेगा बेटा। हाँ हाँ सारा चलेगा लास्ट तक चलाऊं अपलोड लेकिन कर दीजिएगा। अपलोड कर दूंगा मैं इसे आज ही कर देता हूँ यूट्यूब पे या फेसबुक पे सब पे। हाँ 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 यूट्यूब पे हो जाए ठीक है। अच्छा बताइए किस यहाँ पे कभी नहीं आया था मैं लगाइए मैं आपका भी ले लूँ जी। किधर से करना है? बस ऐसे घुमा दीजिए वीडियो चल रहा है कोई टेंशन। अच्छा हेलो मैं कृष्णकांत एम ए बुद्धिस्ट स्टडीज से मैं अनीता शर्मा मैम के साथ में बोंटा में आया हूँ अशोका पिलर की विजिट पर और संतोष जी का मैं हार्दिक धन्यवाद करता हूँ जो हमारा सहयोग करने आए हुए हैं। चलिए मैम के साथ चलिए ना थोड़ा सा आप। हाँ थोड़ा सही रहेगा ना बाबा जी वो भी सही जरूरी है जरूरी है थोड़ा बाबा जी गीतिका दी The first unification of India. India consisted of many small kingdoms from 1900 BCE until the founding of the modern empire around 322 BCE. At this time, a noble named conquered all of the northern India and set up a strong central government. He was deadly afraid of enemies and used his army and spies to protect himself. After Chandragupta died in 297 BCE, his son Bindusara and grandson Ashoka succeeded him. The modern empire was from Afghanistan to Nepal, including the entire India. Mm. Not the south one.
The modern empire reached its height during Ashoka's reign from around 269 to 232 BCE after a brutal battle in which he conquered the kingdom of Kalinga. Ashoka rejected violence and converted to Buddhism. He practiced Buddhist values by giving up wars of conquest, remaining a vegetarian, and urging his subjects to respect each other. However, still allowed slavery and kept all the land that Mauryans had conquered. Ashoka created a strong empire by spreading his Buddhist values through messages or edicts. Ashoka urged his citizens to act morally and responsibly. The edicts also described Ashoka's own efforts to live morally and to maintain peace for his people. One of the Ashoka's edicts inscribed on the pillar in Delhi, is it Delphi or Delhi? D-E-L-T-H-I. Where is it? Delhi. One sec. Just have a nice beauty there. Ashoka's edicts were carved on cave walls, rocks and towering pillars. Skills craft people built and decorated highly polished stone pillars with Buddhist symbols and animals. The pillars, rocks and caves were located along important roads and at important locations where the greatest number of people would see them. An Ashoka pillar built in 243 BCE at Lauriya. There is a picture here. This one is originally established here or later? No, it was shifted. It was shifted. They were made at one place somewhere near there. There was, you know, place called Chunar in Mirzapur district, UP. Yes, so all the pillars were made there. Chunar. One monolith rock, and then it was carved, it was polished, and then even inscriptions were written there only. Then in pieces they were shifted from one to other. Yes. So that is why all the pillars are same. No, was it originally here itself? No, it was not. It was in Meerut earlier. And then Tughlaq's time, 14th century, it was shifted. Let's continue. Okay. Otherwise, we just switch. थोड़ा हिस्ट्री में अपने अपने दिमागों की कसरत भी लोग कर रहे हैं. अभिषेक राय जी भी, अमित जी सभी अपनी हिस्ट्री की दिमाग की कसरतों में लगे हुए हैं. इसको ब्रेक कर करके लीजिए, अपलोड करने में परेशानी नहीं होगी. कोई दिक्कत नहीं है सर. आप एक डेढ़ घंटा में कट करके निकालेंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा. देख लेंगे बाद में, अभी फिलहाल तो होने दीजिए. नहीं, मुझे कम आता है ना, इसलिए बिल्कुल मैं फ्लैट समझता हूँ कोई भी. मैम यहाँ पे एक झील भी है, वो झील खूनी खान झील. मैम उसका क्या है? बोलते खूनी झील बताते हैं, वहाँ पे आत्माएं मंडराती हैं, कई लोगों को मार दिया. हाँ पे ये भी हम 2 बजे एक बार रात को आए भी थे. हर बुधवार को कुछ नहीं होगा, भूत आपको ऐसे थोड़ी 2 बजे 1 बजे रात में मिलेगा. हम रात को 2 बजे भूत देखने आए थे मगर मिला ही नहीं कोई. The law and order, including the treatment, the punishment that would be given. मैडम ये जो पीछे वाला जो हमने फॉर्म देखा था, इसके नीचे वो कुछ नहीं है? ये अशोका टावर का मतलब अशोका टावर की अशोका ने बनवाया होगा या उनके बाद नहीं,
इतनी तेजी से आगे आ गई, इतनी तेजी से मतलब मैं कह रहा हूँ डूब जाओ पीछे कर गए। कौन बोल रहा है? ये बोल रहा हूँ ये आगे आगे जा रही है, आगे आगे जा रही है, वो तो भटक गई रहता था फिर पास आ गए। मतलब वो पता नहीं करा तुम्हें कि उस साइड वाले दोनों एक ही तरीके से। सर आप दो शब्द कहना चाहेंगे कुछ अमित जी? हाँ ये शब्द कहना चाहेंगे महाराज, इसे बंद करो। नहीं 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 ये बंद मत करो, नहीं प्लीज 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 चलने दो, पढ़ाई तो होती नहीं यार, पढ़ाई नहीं होती यार, बड़े सबसे दुनिया का सबसे मुश्किल काम पढ़ाई है। फोटो नहीं वीडियो है, ये चलेगा ना यूट्यूब पे डाल दूंगा। उसका भी बनाना, अंदर जाके ऊपर से कूद के अंदर जाके इंस्क्रिप्शन, क्योंकि